अमित जी आपके लिए एक शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। इतनी मोहब्बत ना सिखा है खुदा, कि इतनी मोहब्बत ना सिखा है खुदा, कि तुझसे ज्यादा उस पे एतबार हो जाए, कि तुझसे ज्यादा उस पे एतबार हो जाए, दिल तोड़ के जाए ओ मेरा, कि दिल तोड़ के जाए ओ मेरा, और तू मेरा गुनहगार हो जाए, तू मेरा गुनहगार हो जाए। आई मिस यू अमित जी एंड आई लव यू जी। बहुत प्यार करते हैं हम आपसे।